चैनल और एजुनो में हूँ मधुस्मिता। आज की मेरी जो वीडियो है ये एक बहुत ही खास वीडियो है और ये एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। आज की जो टॉपिक है ये बच्चे के ऊपर है, यानी बच्चे को कोल्ड और खांसी से आप कैसे छुटकारा पा सकते हैं। यानी बहुत ही इजी स्टेप फॉलो करके आप बेबी को ज़्यादा रिलीफ दे सकते हैं और कोल्ड को बाय बाय कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है फीडिंग। तो फीडिंग, अगर आपकी बेबी ज़्यादा दूध पीती है तो ये जो कोल्ड है काफ़ी कम होगा। यानी अगर आप बेबी ब्रेस्ट फीड बेबी है तो आपके बेबी के लिए कोई भी मेडिसिन नीडेड नहीं है, क्योंकि माँ का जो मिल्क होता है बहुत ही ज़्यादा इसमें प्रोटीन होता है और बहुत ही ज़्यादा इम्यूनिटी पावर होता है, जो बेबी को लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो अगर आप बेबी ब्रेस्ट फीड बेबी नहीं है, फार्मूला भी पीती है, तो भी आप इस क्वांटिटी को ज़्यादा करके बेबी को दीजिए। यानी बेबी जब ज़्यादा पीती है तो बेबी ज़्यादा पू और पी करता है, तो इसके वजह से बेबी को ज़्यादा रिलीफ मिलता है और ज़्यादा जो कोल्ड है बहुत ही जल्दी कम हो जाती है। मेरा ये मानना है कि अगर आपके बेबी के पेट में थोड़ी सी भी गड़बड़ हो, अगर आपका बेबी कोल्ड से सफ़र कर रही हो, तो आप इसको ज़्यादा फीड कराइए। फीड कराने से ये जो सारी प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है। तो ये थी मेरी फर्स्ट पॉइंट। और फिर आती है ऑयल मसाज की बारी। ऑयल मसाज तो बेबी को डेली करना चाहिए, क्योंकि उनका जो मसल्स है और उनका जो बोन है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो उसको थोड़ा सा हार्ड बनाने के लिए, उसको जो ज़्यादा स्ट्रांग बनाने के लिए आप उसको डेली ऑयल मसाज कीजिए। ऑयल मसाज करने से बेबी का जो स्किन का जो ग्रोथ है बहुत ही ज़्यादा होता है, स्किन को अच्छे से शाइनी भी आ जाता है। तो हमेशा ट्राई कीजिए बेबी को 2 टाइम ऑयल मसाज करने के लिए। बेबी को ज़्यादा कोल्ड हो जाती है, अगर आपको परेशानी है कोल्ड से, तो आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कीजिए। मस्टर्ड ऑयल में थोड़ा सा गार्लिक डाल दीजिए, 3-4 क्लोव्स गार्लिक डाल दीजिए और इसमें थोड़ा सा अजवाइन डाल दीजिए। 2 पिंच अजवाइन डाल दीजिए और इन सारी चीज़ों को अच्छे से गर्म कर लीजिए और हल्का हल्का गरम अपने बेबी को मालिश कीजिए। इसे करने से आपकी जो बेबी का जो कोल्ड है काफ़ी तक कम होगी और बेबी कोल्ड होने के बाद जो बेबी को पेन होता है वो भी रिलीफ होगा। तो ये है मेरा सेकेंड रेमेडी। और थर्ड है इक्लिप्स ऑयल। इक्लिप्स ऑयल यानी नीलगिरी ऑयल एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इक्लिप्स ऑयल से हमारे जो विक्स है वो बना हुआ है और इक्लिप्स ऑयल बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होता है। ये ऑयल को आप कोई भी ग्रोसरी स्टोर में या कोई भी मेडिसिन दुकान में आपको इजीली मिल जाएगा। मेरे पास तो है, मैं ये ऊटी से लाई थी, क्योंकि ऊटी में बहुत ज़्यादा नीलगिरी का पेड़ है, तो वहाँ पर जो ऑयल मिलता है बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होता है। तो इक्लिप्स ऑयल को आप क्या करेंगे, एक कॉटन बॉल लीजिए और कॉटन बॉल में नीलगिरी तेल को थोड़ा सा डीप कर लीजिए। बेबी जब सोती है तो उसकी बेड में चारों तरफ तो एक बूंद कर उस कॉटन पैड को थोड़ा सा प्रेस कर लीजिए। इससे करने से जो इक्लिप्स का जो फ्लेवर है उसका जो स्मेल है बेबी को आएगी और बेबी अच्छे से सांस ले पाएगी, क्योंकि जब बेबी को कोल्ड हो जाता है तो सांस लेने की थोड़ा दिक्कत होता है। छोटा बेबी है तो इसलिए बेबी डायरेक्टली वो स्मेल नहीं ले पाएगी। तो इसलिए आप जब बेबी सोता है तो आप चारों तरफ इस तरह से ड्रॉप को थोड़ा बूंदे ड्रॉप डाल दीजिए। ऐसा करने से बेबी अच्छे से सांस ले पाती है और बहुत ही ज़्यादा रिलीफ भी मिलता है। ये है थर्ड पॉइंट। और फोर्थ पॉइंट में आता है डेली मसाज तो डेली करना चाहिए। जब आप बेबी को बात कराते हैं उसके पहले ही ऑयल मसाज कीजिए। ऐसा करने से बेबी को आप जब बात कराते हैं तो पानी उसके अंदर नहीं जा पाती है, क्योंकि ऑयल में स्किन में एक लेयर क्रिएट हो जाती है, तो स्किन में जो पानी है वो नहीं जा पाती है। तो इसके वजह से कोल्ड होने का जो चांस है बहुत ही ज़्यादा कम रहता है। तो आप डेली बेसिस पे इसको ऑयल मसाज कीजिए, उसके बाद में नहाना है। ये जो रेमेडी को मैं हमेशा फॉलो करती हूँ और मैंने देखा है कि अभी तक मेरी बेबी 1 ईयर की हो गई है और 1 ईयर में ये एक ही बार इसको कोल्ड हुआ था, क्योंकि हम लोग नेटिव में गए थे बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए। तो वहाँ पर जाने के बाद उसकी जो क्लाइमेट है बहुत ही ज़्यादा है, वहाँ पर गर्मियाँ चल रही थी और यहाँ पर बेंगलोर में बहुत ही ज़्यादा ठंड होता है। तो इस क्लाइमेट की चेंजेस की वजह से उसको थोड़ा सा कोल्ड हो गई और पानी का भी चेंज हो गया था, तो उसको वजह से थोड़ा सा कोल्ड हो गई। नहीं तो नहीं, कभी भी ये कोल्ड खांसी अभी तक नहीं हुआ है, तो एक ही बार हुआ था। तो ये रेमेडी को मैं हमेशा फॉलो करती हूँ और मैं आपको एक सजेशन देना चाहती हूँ, जब भी आप बेबी को बात कराते हैं तो उसके पहले आप बेबी को ऑयल मसाज कर दीजिए। फोर्थ पॉइंट है सलाइन ड्रॉप्स। तो सलाइन ड्रॉप्स हमेशा बेबी को
लेना चाहिए, क्योंकि बेबी को अगर कोल्ड हो जाती है तो उनका जो नाक से बहुत ही ज़्यादा ब्लॉक हो जाती है, तो इसके वजह से बेबी को ज़्यादा पेन होता है ब्रीथिंग में। ब्रीथिंग प्रॉब्लम को सोल्यूशन के लिए आपको चाहिए सलाइन ड्रॉप्स। सलाइन ड्रॉप एक मेडिसिन नहीं, एक सॉल्ट वाटर है। ये हमेशा तो डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं देने के लिए, बट अगर आप सलाइन ड्रॉप से ही बेबी को दूर रखना चाहते हो तो आप नॉर्मल सॉल्ट वाटर को बेबी के नाक में ड्रॉपर्स की सहायता से 2 बूंद डाल दीजिए, और आप देखेंगे बेबी का जो नाक से बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो जाती है, और इसको जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम है बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है, और बेबी ज़्यादा रिलैक्स फील करते हैं। हम भी ये रेमेडी को ट्राई करते हैं, क्योंकि हमको जब भी थोड़ा बहुत काशी हो जाती है और थोड़ा बहुत कोल्ड हो जाती है तो हमारे जो गले में बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो इसलिए हम सॉल्ट वाटर को गरारे करते हैं। बट बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, बच्चे कभी भी गरारे नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए बेबी के लिए सलाइन ड्रॉप बनाया है। सलाइन ड्रॉप इजीली कोई भी मेडिसिन शॉप में आपको मिल जाएगा। अगर आप सलाइन ड्रॉप नहीं देना चाहते तो आप सॉल्ट वाटर भी आप दे सकते हैं। तो ये थी मेरी 5th पॉइंट। और 6th पॉइंट आता है स्टीम बाथ। स्टीम बाथ बेबी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से काम करता है जब बेबी को कोल्ड हो। तो बेबी को जब कोल्ड होता है तो हम डायरेक्टली उसको पानी डाल के नहा नहीं सकते हैं, क्योंकि बेबी को और भी ज़्यादा कोल्ड हो जाएगी। तो आप इसको हमेशा स्टीम बाथ दीजिए। दिन में 2 बार भी दे सकते हैं, एक बार भी दे सकते हैं। स्टीम बाथ के लिए अगर आपके पास फेशियल स्टीमर है तो आप इसमें पानी डाल दीजिए और बेबी के आसपास ही इसको लगा दीजिए, और 10 to 15 मिनट्स के लिए ये स्टीमर को ऑन कर दीजिए, और इसका जो भाप निकलेगा ये है स्टीम। तो ये स्टीम बेबी के अंदर जाके बहुत ही उसको रिलीफ देता है और कोल्ड को काफ़ी कम करता है। अगर आपके पास फेशियल स्टीमर नहीं है तो आपके पास बाथरूम में गीजर हमेशा रहता है, तो आप गीजर को 15 से 20 मिनट्स के लिए ऑन कर दीजिए, ताकि जो पानी है बहुत ही अच्छी तरीक़ा से गर्म हो जाए। तो गर्म होने के बाद गीजर को बंद कर दीजिए और अपनी जो बाथरूम का टैप खोल दीजिए और एक बकेट रख दीजिए। जो बकेट में पानी रहेगा वो जो बहुत ज़्यादा गर्म होगा, तो बेबी को वहाँ पर लाके थोड़ी देर के लिए 5 से 10 मिनट के लिए थोड़ी देर खड़े कर दीजिए, और वो जो पानी से जो भाप आएगा ये है स्टीम। तो ये जो स्टीम है बहुत ही अच्छा काम करेगा आपके लिए। तो ये सोल्यूशन मैंने आपके लिए बता दिया है। और उसके बाद अभी आती है 7th पॉइंट है सोने का तरीका। बेबी को जब कोल्ड हो जाता है तो आप एक उसके सर के नीचे एक पिलो रख दीजिए, छोटा सा पतला सा पिलो रख दीजिए, नहीं तो एक कॉटन का जो बेडशीट आता है उसको भी रख दीजिए, क्योंकि बेबी का जो सर है थोड़ा ऊपर होना चाहिए। इसके वजह से ब्रीथिंग करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो और बेबी का जो नाक है ब्लॉक नहीं होगी। तो इसलिए आप ट्राई कीजिए हमेशा सर के नीचे एक पतला सा बेडशीट और एक पतला सा पिलो रखने के लिए। इसे करने से बेबी को ज़्यादा आराम मिलता है। तो ये है 7th पॉइंट। और ट्राई कीजिए बेबी को साइड में सुलाने के लिए। 8th पॉइंट आता है, जब भी आप ऑयल मसाज करते हैं तो अगर आप बेबी को ज़्यादा कोल्ड हो गई है, अगर बेबी का कफ है ज़्यादा बढ़ गई है, तो आप जो मस्टर्ड ऑयल को गरम ही उसको ये एरिया में, हाथों में इस एरिया में उसको मसाज कीजिए, और पैरों की जो नीचे एरिया है उस पर भी अच्छे से मसाज कीजिए, और नाक की जो ये ऊपर एरिया है उसमें थोड़ा सा ऑयल हाथों में इस तरह से लेके इस तरह से ये नाक की एरिया को मसाज कीजिए, और पीठ में जो आप इस ऑयल को मसाज कर सकते हैं। इसे करने से बेबी का जो कोल्ड है काफ़ी कम होता है। अगर आपका बेबी बिलो 1 ईयर की है तो आप इस रेमेडी को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपका बेबी ऑलरेडी 1 ईयर हो गई तो ये एक मैं होम रेमेडी बताऊंगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और ये बहुत ही अच्छा भी काम करता है बेबी के लिए। ये है तुलसी और हनी का मिक्सचर। मैं बेबी को ये देती हूँ क्योंकि 1 ईयर की हो गई है, तो मुझे कोई भी टेंशन लेने का बात नहीं है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर आपका बेबी 1 ईयर से कम है इसे, तो आप इसको हनी नहीं दे सकते, बट वो 1 ईयर बेबी के लिए ये मिक्सचर बहुत ही अच्छा काम करता है। तो ये है तुलसी और हनी। आप तुलसी को फ्रेश तुलसी लीव्स लीजिए और हाथों में इस तरह से इसको मस कर इसका जो रस है उसको निकाल दीजिए। 1/2 स्पून रस निकाल दीजिए और 1/2 स्पून इसमें हनी ऐड कर दीजिए। जब बेबी खाली पेट हो, मीन्स सुबह जब आपके बेबी खाली पेट रहता है, ब्रेकफास्ट
टाइम के बिफोर उसको आप इस मिक्सचर को दे दीजिए। इस तरह से आप 5 से 7 दिन करिए और आप देखेंगे बेबी का जो कफ और कोल्ड है काफ़ी कम हो गई है। ये मैं खुद भी यूज़ करती हूँ, तो ये मैंने आपके लिए सजेस्ट कर रही हूँ और ये जो रेमेडी है बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। उसके बाद आता है गरम फूड। अगर आपकी बेबी सैलेड खाना स्टार्ट कर दिया है तो आप जब भी उसको खिलाते हैं तो खाना को थोड़ा सा गर्म रख के बेबी को दीजिए। ये ऐसे करने से बेबी को ज़्यादा रिलीफ मिलता है और ज़्यादा जो गले में पेन भी नहीं होता है। और इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर दीजिए, काऊ का जो घी आता है घी ऐड कर दीजिए। घी बॉडी में जो एक्स्ट्रा पानी है उसको ऑब्जर्व कर देता है, तो इसमें आप जब भी बेबी को खिलाते हैं तो उस फूड में थोड़ा सा घी ऐड कर दीजिए। ये है मेरी सारी होम रेमेडी। तो ये थी मेरी सारी होम रेमेडी जिसको मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। आई थिंक ये सारी होम रेमेडी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि ये जो है होम रेमेडी है ये मैंने खुद अप्लाया है और ये मैंने स्पेशली अपने बच्चे के ऊपर भी ट्राई किया है और ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। सो उम्मीद करती हूँ ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आप फॉलो करेंगे अपने बेबी के लिए। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो सबसे प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और भी मेरे इस तरह से अच्छे वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप मुझे कमेंट करके भी सजेशन दे सकते हैं कि मैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं, वो मैं बनाने के लिए पूरी ट्राई करूँगी। सो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। अभी के लिए बाय, स्टे हैप्पी।